चलो खड़े हुआ मैं ली चाबी मैंने मोटरसाइकिल चलाना सिखाऊ मैंने राहत को रहनी चौंकींगी आज मैं मेरे भाई का राखड़ी बांध के आनी है ठंड टेम हुआ ना हुआ ले चल तेर लो तो पापू काटू मैं आज आजा हाँ ले चढ़ कर स्टार्ट किले से दाब अब धीरे धीरे चल देख जो ठीक चलन लाग रही हूँ के